पहले दोस्तों आप पता लोग नहीं यार ये वाली किसकी वीडियो नजर को लग देखिए और गई। इसकी आवाज़ें आप सुनिएगा, फनी मेम्स वाली। एक भी लड़की सेट नहीं हो रही है। तो देखा दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत सारे फनी मेम्स को यूज किए हैं और इस तरह दोस्तों आप भी अपना वीडियो को बना सकते हैं। अपनी वीडियो पे अच्छा खासा फनी मेम्स को भी लगा पाइएगा। फनी मेम्स वाला जो अलग से वीडियो को ऐड किया जाता है, जैसे स्क्रीन पे आपको देखने को मिले बहुत सारी वीडियो, यहाँ पे मेम्स वाले, ये सारा वीडियो आप अपनी वीडियो क्लिप्स के यूज में कर सकते हैं। पूरा का पूरा डिटेल में बताएंगे कैसे आप वीडियो को लाइएगा, कैसे वीडियो को एडिट कीजिएगा, कैसे मेम्स को ऐड कीजिएगा, सब कुछ बारीकी से बताएंगे। वीडियो को ध्यान से देखिए। अब दोस्तों आपको सिंपल से करना कि अपना वीडियो एडिटर को ओपन करना, जिस भी वीडियो एडिटर से अपनी वीडियो को एडिट करते हैं। एग्जांपल आपको बताने के लिए हम वीएन से बताएंगे, तो वीएन पे क्लिक किए, वीएन ओपन हो चुका, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कैची वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से मेरा पूरा गैलरी यहाँ से ओपन हो चुका। तो जो वीडियो को आप एडिट करना चाहते हैं, जो वीडियो पे मेम्स को लगाना चाहते हैं, फनी मेम्स वाले, तो वो वीडियो को आपको सिलेक्ट करना था, अपना वीडियो को रिकॉर्ड करके अपने फोन गैलरी में रख लेना। ठीक, यहाँ से वीडियो वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब वो वीडियो को हम सिलेक्ट कर लेते हैं जो वीडियो को हम अपने मेम्स को लगाना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये वाले वीडियो को मेम्स लगाना चाहते हैं, इस वीडियो पे क्लिक किए, नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। ठीक, वीडियो यहाँ पे मेरा आ चुका था। अभी आपको ध्यान देना दोस्तों कि आपने अपना वीडियो को पहले देख लेना कि आपने पूरा का पूरा वीडियो को एडिट कर लेना। ठीक, लास्ट पोजीशन पे आइएगा, ब्लैक एंड व्हाइट रहेगा, इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना। ठीक, और आप चाहते हैं कि इसके बीच में या फर्स्ट में आप कोई मेम्स को लगाना है, उसके लिए सिंपल से आपको करना है कि ऊपर में हम चाहते हैं फर्स्ट में पहले एक मेम्स को, हंसने वाला मेम्स लगा देगा, कोई अदर वाला, बहुत सारी ट्रेंडिंग सब मेम्स होता है ना, वो सब कुछ यहाँ पे लगा के दिखाएंगे। म्यूजिक वाला ऑप्शन पे ऊपर वाला पे क्लिक करेंगे, म्यूजिक का ऑप्शन सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे। ठीक, अब यहाँ पे माई म्यूजिक का ऑप्शन इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद माई लाइब्रेरी इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे सारा का सारा यहाँ पे मेम्स यहाँ पे चले आते। चलिए हम आपको सुना के भी दिखाते हैं। चलिए देखिए, मैं गाली नहीं दे सकता। देखिए ये सारा का सारा जो मेम्स है दोस्तों हम अपने फ़ोन गैलरी में डाउनलोड करके रखे हैं। इसे भी अपना आपको करना होगा, अपने फ़ोन गैलरी में डाउनलोड करना होगा। तो आपको डाउनलोड कैसे कीजिएगा वो भी तो आपको बता देते हैं। ये मेम्स दोस्तों हम डाउनलोड किए हैं वेबसाइट से, क्रोम पे जाके वेबसाइट से मेम को डाउनलोड किए। तो वहाँ पर आपको जाकर क्रोम से वेबसाइट से डाउनलोड करना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि ये सारा का सारा म्यूजिक आप अपने डायरेक्टली अपने फ़ोन गैलरी में लेना, तो उसके लिए आपको सिंपल से दोस्तों करना है क्या, मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, हम अपने टेलीग्राम पे सारा का सारा ये मेम्स जो है अपने टेलीग्राम पे वहाँ पे डाल दिए है। ठीक ना, वहाँ से जाकर आपको ले लेना, मेरे टेलीग्राम पे जाना है, ज्वाइन होना, उसके बाद सारा का सारा म्यूजिक अपने फ़ोन गैलरी में डाउनलोड करना है, एक क्लिक में हो जाएगा। ठीक ना, ये सारा का सारा मेम्स है। ठीक, इस पर कोई भी कॉपीराइट नहीं आता, कोई भी झंझट नहीं है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट जाके क्रोम से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम है माई इंस्टार्ट। ठीक ना, ये भी वहाँ से भी डाउनलोड आप कर सकते हैं इजीली। ठीक ना, आप चाहे तो ये क्रोम से मेरा समझ गए। ठीक, अब यहाँ सब कोई मेम्स को लगाना चाहते हैं तो ये मेम्स से प्ले करके देखेंगे पहले। चलिए यहाँ, चलिए देखिए हम ये वाला लगाना चाहते हैं। सिंपल से इस मेम्स के सामने में यूज का ऑप्शन देखेंगे, सभी मेम्स के सामने में यूज का ऑप्शन देखने को मिला है। जो मेम्स को आप लगाना चाहते हैं तो यूज वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे इस तरह आ जाएगा, आप प्ले करके सुन भी सकते हैं। ठीक, समझ गए। ओके का नीचे ऑप्शन है, सिंपल से ओके पे क्लिक करना है। अब ये मेम्स देखिए यहाँ पे इस वीडियो पर लग चुका है। चलिए प्ले करके देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये प्ले हो रहा है। अब देखिए ये जो मेरा जो वॉइस है, ये म्यूजिक का जो वॉइस है, ये मेम्स का, इसको थोड़ा अगर कम ज़्यादा करना चाहिए, मेम्स पे क्लिक करना, साउंड वॉल्यूम पे क्लिक करना, इसे इस तरह कम ज़्यादा भी आप इजीली कर सकते हैं। जैसे बैकग्राउंड में थोड़ा गति में चले। चलिए आपको दिखाते हैं, देखिए पता नहीं यार किसकी नजर लग गई। देखिए यहाँ पे हो गया। अब इसके बीच में और भी हम कोई मेम्स लगाना चाहते हैं हंसने वाला, तो हम इसके ऊपर में यानी यहाँ पे लगाना चाहते हैं। ठीक, उसके लिए फिर से यहाँ पे म्यूजिक वाला ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, म्यूजिक वाला ऑप्शन पे फिर से क्लिक करना, माई म्यूजिक पे क्लिक करना और म्यूजिक लाइब्रेरी पे आप जो भी लगाना चाहते हैं। चलिए यहाँ देखिए, देखिए चलिए यहाँ पे ये वाला मेम्स लगाना चाहते हैं। ठीक, अब यूज वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर से ओके वाला ऑप्शन पे क्लिक किया। आप देखिए यहाँ पे लग चुका है। चलिए आपको प्ले करके दिखा, एक भी लड़की सेट नहीं हो रही है। देखिए और भी इसमें हम ऑलरेडी म्यूजिक मेम्स को लगा के रखे हैं। ठीक है, और भी आप लगाना चाहें तो इस तरह आप अपने म्यूजिक अपने फॉर एग्जांपल मान लीजिए दोस्तों आपका वीडियो है, आप जितना अच्छा से एडिट कीजिएगा, जितना अच्छा से आप एडिट कर सकते हैं, उतना आपका वीडियो परफेक्ट बनेगा। यहाँ दोस्तों हम आपको एग्जाम्पल ही बता सकते हैं। ठीक ना, हम अपना ही वीडियो को एडिट करके आपको बताएंगे, लेकिन आप जो खुद कीजिएगा, आप अपना ही वीडियो को एडिट कीजिएगा, तो आपको जितना अच्छा से कीजिएगा उतना आपका वीडियो परफेक्ट बनेगा। ठीक, अब एग्जाम्पल दोस्तों यहाँ पे मेम्स को आपको लगाना सिखा दिया। ठीक, या अगर आप चाहें इसके लास्ट में म्यूजिक फॉर एग्जाम्पल यहाँ से प्ले करके दिखा दो, इस पर भी हम म्यूजिक को यहाँ पे लगाए हुए हैं।
आप चाहे इसके बाद में जो होता है, बहुत सारी वीडियो को आप देखे होंगे, अलग से फनी वाली मेम्स लगता है। वो कौन सा, प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं। हम देखिए हम बहुत सारे यहाँ पे मेम्स को भी हम अपने फ़ोन गैलरी में डाउनलोड करके रखें, वो भी आपको दिखा देते हैं। चलिए थोड़ा सा नीचे आ देखें इस तरह का फॉर एग्जांपल, चलिए हंसने वाला ये वाला मेम्स, ये इस पर क्लिक किया, नेक्स्ट करते हैं। अब दोस्तों ये वीडियो जब ख़त्म होगा देखिए ये मेम्स को भी आपको अपने फ़ोन गैलरी में डाउनलोड करके रखना होगा, तभी आप अपने वीडियो पे ऐड कर पाइएगा। तो ये सारा का सारा मेम्स भी हम आपको दोस्तों टेलीग्राम पे दे देंगे, वहाँ से आपको ले लेना है, ठीक ना। ये सारा का सारा मेम तो वेबसाइट से डाउनलोड करने जाएगा तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, लेकिन डाउनलोड हो जाता है, ठीक। अगर फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए वीडियो मेरा यहाँ पे है, अब देखिए लास्ट में ये मेम्स लग चुका है। या हम चाहें तो इस वीडियो के बीच में कोई मेम्स को लगाना, तो सिंपल से इस वीडियो के बीच में भी हम इजीली लगा पाएंगे, या वीडियो को ऊपर में लगाना चाहेंगे तो वो भी लगा पाएंगे। पहले आपको बताते हैं इस वीडियो को ऊपर में कोई जगह मेम्स को लगाना चाहते हैं तो वो लगाएंगे कैसे। सिंपल से उसके लिए आपको ये सेकंड वाला यह देखने मिलेगा, यहाँ देखिए ये वाला ऑप्शन टैप टू एड स्टिकर, या ऊपर वाला पे क्लिक कीजिए सेकंड लाइन पे, आपको सिंपल से हम जहाँ पे लगाना चाहते हैं इस पर क्लिक करना, वीडियो एंड फोटो वाला ऑप्शन पे क्लिक करना। उसके बाद आपको मेम्स अपने फ़ोन गैलरी में आपका ओपन हो जाएगा। तो जो वाला मेम्स लगाना चाहते हैं वो वाला मेम्स, ये वाला लगाना चाहते हैं ये वाला पे क्लिक किया, अब ये मेम्स यहाँ पे आ चुका है। इसे जहाँ पे लगाना चाहें वो आप इजीली यहाँ पे लगा पाएंगे। चलिए आपको थोड़ा सा प्ले करके दिखा दें। देखिए यहाँ पे जहाँ भी लगाना चाहें इस तरह आप इसे लगा सकते हैं। जैसे ब्लैक वाइट ब्लैक टाइप है, इसे हम कट करना चाहें कट कर लेंगे, ठीक। ये ऊपर में लगाने का तरीका आपको बताया, ठीक। अब दोस्तों आपको बताते हैं नीचे कैसे, फॉर एग्जांपल मान लीजिए इसके बीच में कहीं लगाना चाहें, चलिए इसे हम डिलीट कर देते हैं। ये वीडियो के बीच में, ये मेरा वीडियो है, ठीक, ये वीडियो के बीच में कहीं लगाना चाहें तो भी लगा पाए। कैसे, ये वाला वीडियो पूरा का पूरा वीडियो लॉन्ग वीडियो है, ये आपका पाए 2 पार्ट 3 पार्ट में आपका वीडियो हो सकता है, ठीक। मेरा एक ही पार्ट में पूरा वीडियो है, हम करेंगे ये 2 पार्ट में डिवाइड करेंगे, 2 भाग में इसे डिवाइड करेंगे। कैसे, जब फॉर एग्जांपल मान लीजिए इसके बीच में हम ये वीडियो के यहाँ पे हम बीच में लगाना चाहते हैं दूसरा कोई मेम्स को, ठीक। उसके लिए हमें कैंची वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, 2 भागों में डिवाइड हो चुका है, देखिएगा प्लस का आइकन देखने को मिले। ये 2 पूरा एक वीडियो था, इसके बीच में कट लगा दिए, 2 वीडियो बन चुका। अब इसके बीच में हम कोई भी मेम्स को लगा पाएंगे, समझ गए। एग्जांपल आपको बताएं, अब इसके बीच में मेम्स को लगाना चाहते तो ये आइकन ये वाला वाइट टैप देखने को मिले, इसके बीच में लेके चले आएँ, ठीक। अब यहाँ पे एक ऑप्शन प्लस का आइकन देखने को मिले, सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे, फिर से मेरा गैलरी ओपन होगा। जो वीडियो को म्यूजिक को लगाना चाहते हैं, जो मेम्स को, वो मेम्स यहाँ पे लगा लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम ये वाला लगाना, ये वाला पे क्लिक किया, अब नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब देखिए इसके बीच में देखिए ये वीडियो प्ले होने, सेट नहीं हो रही। देखिए देखिए ये यहाँ पे बीच में भी यहाँ पे लग चुका है। तो इस तरह आप लगा सकते हैं बीच में। यहाँ हम आपको सिर्फ एग्जांपल बताएं, ठीक ना। आपको अपना वीडियो अच्छा से एडिट करना है, समझ गए, ठीक। आप चलिए फॉर एग्जांपल इसके बीच में आप एनिमेशन लगाने से प्लस वाले आइकन पे क्लिक कीजिए, बहुत सारे एनिमेशन भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा इस तरह। जैसे कोई फनी चले तो इस तरह भी, समझ गए। ये इस तरह आप वीडियो को एडिट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका वीडियो पूरा बन के रेडी हो चुका है, ठीक। मेम्स को अलग से मेम्स लगाना चाहिए, मेम्स भी यहाँ पे लग चुका है, फनी वीडियो वाला मेम्स यहाँ पे लग चुका है, कॉमेडी वाला मेम्स यहाँ पे लग चुका है। आप अपने हिसाब से आपको लगाना, सारा का सारा हम दे देंगे टेलीग्राम पे, जाके वहाँ से आप ले लेना, ठीक। समझ गए। अब फॉर एग्जाम्पल मान मेरा वीडियो बनकर रेडी हो चुका है। रेडी हो जाने के बाद अब आपको दोस्तों एक्सपोर्ट का ऑप्शन देखना, सिंपल से एक्सपोर्ट पे क्लिक करना, ऊपर में HD क्वालिटी यहाँ से आपको सिलेक्ट करना दोस्तों। HD क्वालिटी सिलेक्ट कीजिएगा तो आपका वीडियो पूरा HD क्वालिटी में होगा 4K में, तो आपका वीडियो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक। एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा तो ये वीडियो HD क्वालिटी में आपको फ़ोन गैलरी में एक्सपोर्ट हो जाएगा। उसके बाद इसे जहाँ भी अपलोड करना चाहे आप इजीली अपलोड कर सकते हैं। तो इस तरह दोस्तों आप अपने वीडियो के बीच में लास्ट में कोई भी फनी मेम्स को इजीली लगा पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।